आपका भी हमेशा मन करता है मेरी तरह कुछ ना कुछ क्रियेटिव करने का तो आज मैंने कुछ अलग किया है मैंने मेरी जुडा स्टिक दी है और फिर उसके उपर पूरा ब्लैक कलर कर दिया है क्योंकि मुझे मेरी जुडा स्टिक बहुत बोरिंग बोरिंग से लगने लगी थी इसने मैंने सुचा कि इसको कुछ कलर फुल सा मैं बना लेती हूँ कोई पचकाना सा color मत करना black color ही करना लाल, पीला, हरा, लीला color करोगे तो बहुत पचकाना लगेगा वो इसलिए मैंने इसके उपर black color किया और पिर जो भी color आपको पसंद हो उन color से ऐसे चोटव चोटव से flower इसके उपर बना लेना या फिर आप कुछ और बनाना चाहो तो वो भी बना सकते हो मेरे को चुट चुटे से flower बनाने थी तो मैंने चुट चुटे से flower बना दिये red color से, yellow color से, orange से और green से भी शायद और फिर इसके बाद बहुत ज़्यादा ये attractive सा मुझे लग रहा था लेकिन मुझे इसमें थोड़ी सी कमी लग रही थी इसलिए फिर मैंने क्या किया कि सारे flowers के बीच में एक white color की dot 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 सम्में लगा दी जिससे कि वो और ज़्यादा enhance मेरे flowers हो गए और literally ये बहुत ज़्यादा सुन्दर लग रहा था पास से भी देखने में और इसको अच्छे से सूखने के लिए मैंने छोड़ दिया और फिर उसके बाद मैंने हमेरी एक transparent nail print थी तो मैंने इसके उपर बो कर दी varnish के तौर पर और उससे भी फिर काफी ज़्यादा shining इसमें आ गई तो आप लोगों को मेरी ये वीडियो कैसी लगी और मेरी ये जुड़ा स्टिक कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना और आप भी ट्राय करके जरूर बनाना ऐसी एक जुड़ा स्टिक मिलते हैं अगरी वीडियो में जब तक के लिए राधे राधे end हर हर महादेव और don't forget to like subscribe and share and bye bye